वेलकम टू माय चैनल परिबो व्लॉग्स। सो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरे पेंट हाउस का इंटीरियर डेकोरेशन का पूरा जर्नी। सो आई नो दैट मेरे इंस्टाग्राम पे बहुत दिनों से एवरीवन हैज बीन आस्किंग मी कि आपके जो भी बैकग्राउंड में जो भी चीज़ें होती है, वेयर इज इट फ्रॉम, वेयर इज द लोकेशन। सो दैट इज द पेंट हाउस विच इज बेसिकली डिजाइन बाय मी एंड ऑफकोर्स उसका लेआउटिंग एंड एवरीथिंग हैज बीन डन बाय माई फादर. So today I'm going to talk to you about how I designed my penthouse, and as it's an IKEA inspired penthouse, as you guys already might have known that IKEA is a brand based out of Sweden और अभी वो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है guys. और उसको मतलब एक वाइब होता है, लाइक एनीथिंग दैट यू गॉट फ्रॉम IKEA वो एक अलग से दिख जाता है. वाइट कलर का वार्डरोब हो गया या वाइट कलर का पूरा किचन हो गया. सो दोज काइंड ऑफ थिंग्स दैट वी बेसिकली सी इन अ फ्रेंच इंटीरियर और सम क्यूट लुकिंग कैफेज एंड स्टफ लाइक दैट. सो उस टाइप का इंटीरियर आपको IKEA में मिल जाएगा. दिस इज दिस एंटायर वीडियो आई एम गोना टेल यू द इनसाइट ऑफ माई पेंट हाउस. और अगर आपको कोई भी डाउट लगे तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा, मैं ज़रूर आपकी मदद करूँगी. प्राइसिंग के बारे में आई विल लेट यू नो द अप्रॉक्सीमेट प्राइसिंग हियर एंड देयर बिकॉज इसको बन के अभी काफ़ी टाइम हो चुका है. सो आई डोंट एग्जैक्टली रिमेंबर द प्राइसिंग, बट या अप्रॉक्सीमेट प्राइसिंग आई नो एंड आई एम गोना शेयर यू अ लिंक ऑफ IKEA in the description box. So guys, this is the entrance of the penthouse. As you can see, I have used a very nice pastel green colored door along with the white walls. So अगर आपको कभी door कलर करने का मौका मिले तो always use this blues and greens with the white walls. बहुत ही अच्छा लुक देता है ये. It creates a nice French vibe. उसके बाद नीचे पूरा ग्रास लगाया हुआ है हमने and it of course gives a very cozy feeling out here. If you see closely, there is a nameplate board which says Our Slice of Sky, Ameri Sweet. So this looks really nice. Here we have a stair. This stair is a very dramatic stair. और ये बहुत सारे photoshoots और इन सारी चीज़ों में यूज़ होते हैं, as you guys might have already known. यहाँ पे एक विंडो है जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है इस पूरे एम्बियंस का, एंड यू विल गेट टू नो दैट वेरी वेरी सून. सो लेट्स नॉट वेस्ट आवर टाइम एंड गो इनसाइड. सो अंदर जाते ही आपको यहाँ पे IKEA का सोफ़ा कम बेड मिलेगा. So this sofa cum bed is a very nice sofa cum bed. Like I would recommend this 10 on 10. I already have 2 of these sofa cum beds और मैं इसको जल्दी ही रिव्यू करूँगी. एक डिटेल रिव्यू मैं इसका आपको दूंगी. So this sofa cum bed is approximately 98,000 rupees if I'm not wrong. और डिलीवरी चार्जेस और इसका असेंबली वो अलग हमें देना पड़ता है. The throw is also from IKEA only. The throw is somewhere around 2,000 I guess if I'm not wrong. And this sofa cum bed gives a comfortable bed unlike other sofa cum beds जिसमें एक बीच में से एक ऐसी गैप होती है. यहाँ पे आपको एक प्रॉपर बेड along with a nice mattress मिल जाएगा. मैं आपको इसका 100% एक डिटेल रिव्यू ज़रूर दूंगी. और ये जो सोफ़ा कम बेड है इसका जो कलर है वो मेरे इंटीरियर के साथ परफेक्टली मैच होता है. इट्स वेरी हार्ड टू गेट दिस मिंट ग्रीन सोफ़ाज. नाउ टॉकिंग अबाउट द कॉफ़ी टेबल का साइज़ बहुत अच्छा है. इट्स वेरी बिग एंड उसका जो फिनिश है वो एक बहुत ही ग्लॉसी सा फिनिश है. इसका डेकोर आइटम भी हमने थोड़ा बहुत IKEA से ही खरीदा है. एंड ओवरऑल दिस एंटायर प्लेस लुक्स वेरी नाइस विद दीज प्रोडक्ट्स अराउंड इट. आप देख रहे होंगे इस तरीके का जो वाइब क्रिएट हो रहा है, जो पिंट्रेस्टी कलर्स है जैसे पेस्टल कलर्स, थोड़े वाइब्रेंट पॉपअप कलर्स और ऑफ कोर्स वाइट वॉल्स, ये पूरा मिला के एक अलग ही लुक हमारे पूरे इंटीरियर को देता है. वुडन फ्लोरिंग को ऑफ कोर्स एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट एलिमेंट माना जाता है बिकॉज आज की डेट में इट गिव्स अ वेरी लग्जरियस लुक. नाउ टॉकिंग अबाउट द कर्टन्स आई कस्टमाइज्ड इट फ्रॉम अ डिज़ाइन स्टूडियो इन नागपुर. So I made it match to my rug. Now the whole wall color, the curtain and the rug is totally giving a very amazing look. इसका जो TV यूनिट है ये भी मैंने IKEA से ही खरीदा है. I guess इसका कुछ approximate cost हुआ होगा 30,000. ये पूरा एक white color का एक TV यूनिट है that pops in the entire place, you know. So the side table जो आप यहाँ पे देख रहे हो वो मैंने पेपर फ्राई से लिया है.
ये अच्छा सा एक साइड टेबल है जिसके नीचे मैं फ्लावर पॉट्स चेंज करती रहती हूँ। बाहर का जो व्यू है वो कोकोनट ट्रीज़ की वजह से थोड़ा गोवन वाइब देता है, बट ये गोवा नहीं है दोस्त, ये तो हैदराबाद है। तो अभी हम बेडरूम की तरफ जाते हैं। पहले हम सनचैन से मिलते हैं। सो बेडरूम जो है, दैट बेडरूम एंड किचन ऑफ दिस पर्टिकुलर पेंट हाउस इज़ वेरी डिफरेंट। सो ये जो बेडरूम का बेड और ये दोनों साइड टेबल्स मैंने लगा के रखे हैं, ये मैंने दूसरी जगह से लिए हैं, एंड वी कैन टॉक अबाउट दिस लेटर इन सम डिफरेंट हॉल। But the quilt covers, the pillow, the bed sheets, and the rug and everything is basically from IKEA. So अगर आप देखेंगे इसका जो बेड का एक अर्दी लुक आ रहा है और वो वुडन फ्लोर अर्दी लुक और वो ग्रे कॉम्बिनेशन, दैट गिव्स अ वेरी नाइस फील ऑल टुगेदर। काफ़ी कंफर्ट और कोजी फीलिंग दे रहा है ये। एंड इन एंड ऑल इसके जो दोनों साइड लैम्प्स है वो भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। ऊपर एक सीलिंग की तरफ हमने 2 पेंडेंट लाइट्स लिए हैं जो आइकिया से लिए हैं। इधर मैंने वाइट लाइट्स इसीलिए लगाया बिकॉज मेरे पूरे घर में आई हैव द येलो लाइट्स, दिस आर ऑल्सो फ्रॉम आइकिया। सो नाउ व्हेन यू कैन सी द व्यू फ्रॉम दिस बेडरूम, इट्स सो नाइस। आपको जकूजी अच्छे से दिख रहा है, यू कैन सी दी ग्लास एंड यू कैन फील द लग्जरी, लाइक जो एक 5 स्टार होटल में हम एक लग्जरी सा फीलिंग हमारा एक होता है, उस तरीके का फीलिंग हम यहाँ पे हमारे ही घर में हमने क्रिएट करा है। बाहर एक छोटा सा गार्डन है विच वी विल कम बैक टू लेटर, एंड हियर वी हैव दिस मिरर जहाँ पे हम दोनों रेडी होते हैं। एंड दिस मिरर इज़ अ स्मॉल पार्ट, बेसिकली वी डिडंट इन्वेस्टेड अ लॉट इन अ वैनिटी बिकॉज इट्स अ वीकेंड प्लेस, तो ये उसके लिए इनफ है। यहाँ पे वी हैव दिस डाइनिंग टेबल काइंड ऑफ अ सेटअप। ऑफ कोर्स इट्स नॉट अ ट्रेडिशनल वन, इट्स वेरी क्वर्की सेटअप टू हैव डिनर। एंड अभी हम बात करेंगे, आपको जो मैंने पहले स्टार्टिंग में बताया था ना कि एक विंडो है यहाँ पे। सो सी द विंडो लुक्स सो गुड, व्हेन वी ओपन इट वी हैव अ नाइस व्यू। सो यहाँ पे एक शाम की जो चाय है या फिर आपका खाना है, ये खाते हुए बहुत ही मज़ा आता है गाइज। सो कमिंग टू दी वार्डरोब सेक्शन नाउ। सो वार्डरोब में हमारा एक छोटा सा वार्डरोब है जो हमने आइकिया से ख़रीदा है। आई थिंक इसका कुछ अप्रॉक्सीमेट प्राइसिंग होगा 14,000, एंड इट इज़ सफिशिएंट फॉर 2 people, not more than 2. Coming to the best and my favorite part, the kitchen. Now this is truly a Barbie doll kitchen. आप अगर इसको अच्छे से देखेंगे तो इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है वो इतना ज़्यादा प्यारा है कि everyone who comes here they fall in love with this kitchen. Of course ये बहुत छोटा सा kitchen है, it is not a very big kitchen but it's a very very nice kitchen. और इसका जो ये मार्बल टॉप है, इसका क्वालिटी, इसके जो कलर कॉम्बिनेशंस का क्वालिटी है, इट्स अ वेरी गुड वन। इसकी जो फॉसेट्स है दीज आर गोल्डन इन कलर, जो बहुत ही रेयर है। एंड इसका जो क्रॉकरी है इट मैचेस ऑफ कोर्स विथ माई डोर एंड माई किचन ऑल टुगेदर, सो इट गिव्स अ नाइस लुक ऑल टुगेदर। एंड यहाँ से बाहर हमारा थोड़ा बहुत गार्डन का भी व्यू दिखता है, मैं आपको बाहर जाके गार्डन भी दिखाऊंगी जल्दी से। और यहाँ पे छोटा सा एक रेफ्रिजरेटर भी है हमारा, जो रेफ्रिजरेटर हम दोनों के लिए वीकेंड में काफ़ी यूज़फुल होता है। सो ओवरऑल लेट मी नो आपको ये किचन कैसे लगा। इस किचन का पूरा जो प्लानिंग है ये हमने आइकिया से ही ऑफकोर्स ख़रीदा है, तो ये प्लानिंग होता है इनका, मेनी पीपल विल कम टू योर हाउस, फिर वो मेजरमेंट्स लेते हैं, देयर इज़ अ लॉट ऑफ प्रोसीजर इन्वॉल्व, बट जितना भी मेरा एक्सपीरियंस रहा है वो बहुत ही अच्छा था। सो दिस इज़ द किचन गाइज, वेरी गुड एंड वेरी नाइस। नाउ कमिंग आउटसाइड, अगर हम बाहर आते हैं तो यहाँ पे एक लॉन्ड्री बैग मैंने रखा हुआ है। ये एक जूट का बैग है, बेसिकली आई डेंट वांटेड टू यूज़ दैट ट्रेडिशनल लॉन्ड्री बैग, और ये बहुत ही अच्छा लगता है, एस्थेटिकली बहुत अपीलिंग लगता है। सो दैट्स वाई आई टुक दिस। आई थिंक दिस इज़ फॉर $1,000, वेरी अफोर्डेबल, ऑल्सो फ्रॉम आइकिया। अगेन कमिंग बैक टू द कर्टन, इसका जो कर्टन रॉड है वो मैं आपको दिखाना भूल गई थी। तो इसका जो कर्टन रॉड है वो बहुत ही अलग है, मॉडर्न स्लीक, एक ब्रैकेट जैसा है विच इज़ रियली गुड, और वो ट्रेडिशनल रॉड्स की तरह नहीं दिखता, थोड़ा अलग सा दिखता है। नाउ टू माई फेवरेट पार्ट, मैं आपको बाहर से पहले इसका व्यू दिखाती हूँ। सो दिस इज़ द गार्डन, बहुत ही सुंदर है। इसका एक स्लाइडिंग डोर है बीच में, जो स्लाइडिंग डोर आपको ओपन करके बाहर जाना होता है। ये कैंडल होल्डर्स जो है ये भी मैंने आइकिया से ख़रीदे हैं, आई थिंक इट्स 499 रुपीज़ फॉर ईच होल्डर। इसका क्वालिटी कुछ ज़्यादा ही अच्छा है गाइज। एंड ये जो पैटियो फर्नीचर है पूरा का पूरा आउटडोर वाटरप्रूफ पैटियो फर्नीचर, आई गॉट इट फ्रॉम अर्बन लैडर। सो दिस इज़ ऑल्सो अ वेरी नाइस पैटियो फर्नीचर। एंड इस तरफ मैंने कुछ गैप्स छोड़ के रखी है बिकॉज आई हैड
to apply some stones and some decorative material. And this wall also I am going to do something very very soon. यहाँ से ये जो window है ये kitchen की तरफ जाता है. So as you can see, this is a very nice sitting arrangement for an evening coffee, or we also have nice candlelight dinners here. So this is a very very favorite place. Another very favorite place is the washroom. In this washroom we invested a lot of energy and a lot of creativity went in to make this washroom, guys. इसके जो tiles है ये बहुत quirky से थोड़े earthy feeling वाले थोड़े color के tiles हमने use किए हैं इसमें. The chandelier is basically from IKEA. We again got it from IKEA. 3000 or 4000 के बीच में है ये कुछ. And the most important part and the most amazing part is the jacuzzi, which I will show you later. But यहाँ पे हम आते हैं तो यहाँ पे ये जो पूरा सिंक का सेक्शन है ये भी मैंने IKEA से ही खरीदा है. I think this costed me around 45,000 or something, but it looks so good. This section is the shower section जहाँ पे हम basically एक पूरा glass का cabinet हमने बनाया है with a Jaguar panel, and I will do a review of the Jaguar panel very very soon. It's very nice, very good shower panel. Now comes the jacuzzi, guys. Jacuzzi is amazing. ये Romania company का jacuzzi है, and this company are very good for the jacuzzi products, and they have given us a very nice product. It's so huge, and all those things, the lights and everything, it's very nice. So अगर आप देखेंगे यहाँ पे हमने एक blind भी लगाया है, अगर आपको privacy चाहिए and you just want blind, so you can just put the blind on. So इस तरीके से ये पूरा पेंट हाउस है. छोटे मोटे एलिमेंट्स है इसमें जो इसको बहुत मेहनत से हमने एक एक एलिमेंट्स सोच के we made it, and we made sure that we make our dream penthouse like this. It looks very good, guys. So let me know अगर आपको कोई भी doubts हो, just put it in the comment box. I will get back.